हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऑस्कल्टेशन के बारे में। तो और जब भी हम रेस्पिरेटरी सिस्टम का ऑस्कल्टेशन करते हैं तो हम स्टेथोस्कोप की मदद से हम यहाँ पर सुनते हैं लंग साउंड। लंग साउंड दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं नॉर्मल और एबनॉर्मल लंग साउंड। अब नॉर्मल लंग साउंड कैसे होते हैं और एबनॉर्मल लंग साउंड कैसे होते हैं, वो किस जगह पर हमें सुनाई देते हैं, उसके बारे में इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं लंग साउंड के बारे में। तो लंग साउंड दो टाइप के होते हैं, एक होता है नॉर्मल लंग साउंड और दूसरा होता है एबनॉर्मल लंग साउंड। ओके, तो नॉर्मल लंग साउंड होते हैं वो कब हमें सुनाई देते हैं, जब भी हम नॉर्मल ब्रीदिंग करते हैं तब हमें जो आवाज़ें सुनाई देती है उसको हम कहेंगे नॉर्मल लंग साउंड। और ये नॉर्मल लंग साउंड तीन टाइप के होते हैं, एक होता है वेसिकुलर, ब्रोंकियल और ब्रोंकोवेसिकुलर। अब हम बात करते हैं एबनॉर्मल लंग साउंड के बारे में। तो एबनॉर्मल लंग साउंड कब सुनाई देते हैं, जब भी हमारे लंग्स के अंदर किसी भी टाइप की एबनॉर्मलिटी होगी या फिर किसी भी टाइप का डिजीज़ या फिर कॉम्प्लिकेशन होगा, तब हमें एबनॉर्मल लंग साउंड सुनाई देते हैं। वो दो टाइप में डिवाइडेड होता है, एक होता है कंटिन्यूस एबनॉर्मल लंग साउंड और दूसरा होता है डिसकंटिन्यूस एबनॉर्मल लंग साउंड। अब जो कंटिन्यूस लंग साउंड होता है उसके भी दो टाइप होते हैं, एक होता है वीज और रोंकाई। अब और डिसकंटिन्यूस जो लंग साउंड होते हैं उसके भी दो टाइप होते हैं, एक होता है क्रैकल्स और प्लूरल रब। अब ये जो हमने यहाँ पर ये तीन और यहाँ पर जो चार जो लंग साउंड है, एबनॉर्मल और नॉर्मल लंग साउंड, इसके बारे में हम वन बाय वन डीपली इसके बारे में बात करते हैं और साथ ही साथ उस लंग साउंड को हम सुनते हैं, जिसकी वजह से आपको आइडिया होगा कि ये जो लंग साउंड होते हैं वो कैसे हमें सुनाई देते हैं। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ कि आप यहाँ पर हेडफोन डाल के ये आवाज़ को सुनना, ताकि आपको बेटर एक्सपीरियंस हो सके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेसिकुलर लंग साउंड के बारे में। ये जो नॉर्मल लंग साउंड होता है वो कुछ इस तरीके से सुनाई देता है। जैसे कि आपने वेसिकुलर लंग साउंड सुना, उसमें क्या होता है, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के बीच में कोई गैप हमें सुनाई नहीं पड़ता है। इसके बाद क्या होता है, उसका जो वेसिकुलर लंग साउंड का जो इंस्पिरेशन फेज होता है वो लंबा होता है एज कम्पेयर टू एक्सपिरेशन फेज। तो ये हो गया हमारा दूसरा पॉइंट। अब हम बात करते हैं वो कहाँ पर जनरेट होते हैं। ओके, तो जो वेसिकुलर लंग साउंड होता है वो हमारे सेगमेंटल लोबर एयरवेज में ये जनरेट होता है, यानी कि जो नॉर्मली हमारे एल्वियोलाई में से जो एयर बाहर की तरफ आते हैं, यानी कि टर्सरी ब्रोंकाई में जब एयर आती है तो ये जो वेसिकुलर लंग साउंड होता है, इसकी वजह से यहाँ पर हमें यह वेसिकुलर लंग साउंड सुनाई देते हैं। तो ये जो छोटे छोटे सेगमेंटल एयरवेज होते हैं वहाँ पर हमें वेसिकुलर लंग साउंड सुनाई देते हैं। ओके, तो इसके जो क्वालिटी होगी वो कैसी होगी, वो लो पिच में होगी वेसिकुलर लंग साउंड। तो दोस्तों ये था वेसिकुलर लंग साउंड, जो कि एक नॉर्मल लंग साउंड का टाइप होता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं ब्रोंकियल लंग साउंड के बारे में। तो ब्रोंकियल लंग साउंड होता है वो कुछ इस तरीके से हमें सुनाई देता है। तो जैसे कि आपने ब्रोंकियल लंग साउंड सुना, तो ब्रोंकियल लंग साउंड में क्या होता है, इसमें इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के बीच में यहाँ पर एक गैप देखने को मिलता है। और इसमें वेसिकुलर और ब्रोंकियल में हम कैसे अलग कर सकते हैं, यानी कि डिफरेंस कैसे होता है। तो जो वेसिकुलर लंग साउंड होता है वो लो पिच में होता था और ये जो ब्रोंकियल लंग साउंड होता है वो हाई पिच में हमें सुनाई देता है। ओके, तो इसमें क्या होता है कि जो हमने उसमें क्या देखा था कि इंस्पिरेशन फेज लंबा था और इस जो एक्सपिरेशन फेज था वो छोटा था और इसमें गैप नहीं देखने को मिलता था। लेकिन जो ब्रोंकियल लंग साउंड होता है उसमें क्या होता है, इंस्पिरेशन फेज और एक्सपिरेशन फेज भी हमें यहाँ पर लंबा देखने को मिलता है, या फिर हमें एज कम्पेयर टू इंस्पिरेशन के कम्पेयर टू यहाँ पर जो एक्सपिरेशन फेज होता है वो हमें लंबा देखने को मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं वो जो लंग साउंड होते हैं वो यहाँ पर कहाँ पर जनरेट होते हैं। तो जो ब्रोंकियल लंग साउंड होता है वो जनरेट होता है हमारी ट्रेकिया के ऊपर, जो ऊपर की जो स्किन होती है, ट्रेकिया और लेरिंग्स के ऊपर की जो स्किन होती है, यानी कि हमारे जो इस वाला जो पार्ट होता है यहाँ पर कुछ इस जगह पर हमें जो ब्रोंकियल लंग साउंड हमें सुनाई देता है। क्योंकि ब्रोंकियल का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर जो हमारा लार्ज एयरवेज होता है, ब्रोंकस हो गया, प्राइमरी ब्रोंकस हो गया, सेकेंडरी ब्रोंकस हो गया, जब भी उसके बीच में से एयर जब पास होती है तो उसकी वजह से जो साउंड आते हैं उसको हम कहेंगे ब्रोंकियल लंग साउंड। ओके, और यह पर गैप क्यों हमें देखने को मिलता है, क्योंकि
जब भी हम इंस्पिरेशन करते हैं और इसके बाद हम फोर्सफुली एक्सपिरेशन हम एयर का करते हैं, तो उसके बीच में जो इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के बीच में जो ब्रोंकस होते हैं वहाँ पर हमें गैप देखने को मिलता है, क्योंकि एयर सबसे पहले जाते हैं एल्वियोले में, और उसके एल्वियोले में से बाहर निकलने के बाद जब कुछ टाइम बचता है तो वहाँ पर हमें ये गैप देखने को मिलता है। ओके, तो ये हो गया ब्रोंकियल लंग साउंड। यहाँ पर कहाँ पर जनरेट होता है, मेनली जनरेट होता है यहाँ पर ट्रेकिया और स्टर्नम के ऊपर के बीच में, जो यहाँ पर स्किन होती है हमारे स्टर्नम के ऊपर, एग्जैक्टली ट्रेकिया के आगे और स्टर्नम के ऊपर जब हमारी स्किन होती है वहाँ पर हमें ब्रोंकियल लंग साउंड हमें सुनाई देते हैं। और अगर ये ब्रोंकियल लंग साउंड यहाँ से किसी के अलावा, यानी कि इस जगह से अलावा किसी भी टाइप जगह पर हमें यह ब्रोंकियल लंग साउंड सुनाई देते हैं, तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें लोबार न्यूमोनिया है। ओके, तो ये था दोस्तों नॉर्मल ब्रोंकियल लंग साउंड। दोस्तों अब हम बात करते हैं ब्रोंकियोवेसिकुलर लंग साउंड के बारे में। तो ब्रोंकियोवेसिकुलर लंग साउंड कुछ इस तरीके से सुनाई देता है। तो जैसे कि आपने ब्रोंकियोवेसिकुलर लंग साउंड सुना, तो इसमें क्या होता है, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन फेज जो होता है वो इक्वल होता है, सेम इंटेंसिटी में और ड्यूरेशन में जो वो सेम ही होता है। और बेसिकली क्या होता है, ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड एक वेसिकुलर लंग साउंड और जो ब्रोंकियल लंग साउंड होता है उसका मिक्सचर होता है। ओके, यहाँ पर डिफरेंट क्या होता है कि जो वेसिकुलर लंग साउंड होता है उसके कंपैरिजन में जो ब्रोंकियोवेसिकुलर लंग साउंड होता है वो लाउडर हमें सुनाई देता है, और इसके बीच में क्या होता है, हमें कोई गैप देखने को नहीं मिलता है। और साथ ही क्या होता है, जब भी हमें कहाँ पर सुनाई देता है, ओके, तो जो ब्रोंकियोवेसिकुलर लंग साउंड होता है वो हमें जो सेकेंडरी और प्राइमरी और सेकेंडरी जो ब्रोंकस होती है वहाँ पर हमें ये ब्रोंकोवेसिकुलर लंग साउंड सुनाई देते हैं। बेसिकली वो कहाँ पर होती है, हमें पेरिस्टर्नल एरियाज, यानी कि जो हमारा स्टर्नम होगा, यहाँ पर होगा स्टर्नम, और यहाँ पर हमें यह ब्रोंकोवेसिकुलर लंग साउंड हमें सुनाई देते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं एबनॉर्मल लंग साउंड के बारे में। तो एबनॉर्मल लंग साउंड में सबसे पहले हम बात करते हैं वीज लंग साउंड, जो कि एक कंटिन्यूअस लंग साउंड है। वो कुछ इस तरीके से सुनाई देता है। तो जैसे कि आपने वीज लंग साउंड सुना, तो उसमें क्या होता है, हाई पिच साउंड आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आपने पीछे सुना तो वो हाई पिच साउंड होगा। ओके, और इसकी क्वालिटी को कैसी होगी, हिसिंग लाइक क्वालिटी होगी, यानी कि हमारे अंदर से कुछ सीटी लाइक आवाज़ आती होगी, ऐसे आपको ये सुनाई देगा। इसके बाद क्या होगा, इसमें एक्सपायरेटरी फेज में भी पॉलीफोनिक। ओके, पॉलीफोनिक का मतलब क्या होता है, जब जो पॉलीफोनिक का मतलब ये होता है कि जब एक्सपीरेशन का फेज आता है तो उसमें क्या होगा, वो उसमें जो इंटेंसिटी होगी वो कट लाइक जो इंटेंसिटी होगी वो एक समान इंटेंसिटी नहीं होगी, उसको हम कहेंगे पॉलीफोनिक। मोनोफोबिक का मतलब क्या होता है, वो इंटेंसिटी होगी वो प्रॉपर एक समान ही इंटेंसिटी होगी। ओके, तो इसमें क्या होगा, एक्सपायरेटरी फेज में क्या होगा, वो मे भी पॉलीफोनिक हो सकता है। और ये विज साउंड होता है, वो साउंड की मैकेनिज्म क्या होती है, यानी कि वो साउंड प्रोड्यूस कैसे होता है। तो जो साउंड होता है कैसे प्रोड्यूस होता है, वो हमारे जो स्मॉल एयरवेज होते हैं, यानी कि हमारा जो टर्सरी ब्रोंकाई हो गया और एल्वियोलाई होगा, जब भी उसमें कुछ ऑब्स्ट्रक्शन आता है या फिर उसमें इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस होता है, तो इसकी वजह से हमें यह साउंड सुनाई देता है, विज साउंड। ओके, तो इसका कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। अस्थमा हो गया और सीओपीडी हो गया। देखिए अस्थमा में क्या होता है कि जो हमारा जो ब्रोंकियल ट्री होता है, यानी कि सेकेंडरी और टर्सरी ब्रोंकाई होते हैं, उसमें इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस होता है और साथ ही साथ कई बार हमें उसमें कफ भी देखने को मिलता है। तो इसकी वजह से क्या होगा, वो उसका जो डायमीटर होगा वो नैरो हो जाएगा, और नैरो होने की वजह से क्या होगा, वहाँ पर हमें सिटी लैक साउंड हमें देखने को मिलेगा। तो जैसे कि आपने वीज लंग साउंड पहले सुना, तो उसकी क्या होगा, सबसे पहले इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन, और यहाँ पर बीच में क्या होगा, यहाँ पर सिटी लैक साउंड आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये था मेनली कंटिन्यूस साउंड, ये था वीज एबनॉर्मल वीज लंग साउंड जो कि कंटिन्यूस लंग साउंड था। ओके, तो दोस्तों अब हम बात करते हैं दूसरे एबनॉर्मल लंग साउंड के बारे में। तो ये हो गया रोंकाई लंग साउंड, जो ये भी कंटिन्यूस लंग साउंड हो गया, और वो कुछ इस तरीके से सुनाई देता है।
जैसे कि आपने रोंकाई लंग साउंड सुना, तो वो क्या होता है, वीज के कंपैरिजन में वो लो पिच साउंड करता है। ओके, और इसके साथ क्या होगा, उसकी जो वीज की क्वालिटी थी वो कैसी थी, वो एक सीटी लेग साउंड थी, हिसिंग क्वालिटी थी। और जो रोंकाई लंग साउंड होता है उसमें क्या होता है, गर्लिक और यानी कि स्नोरिंग क्वालिटी होगी। वो ये क्या होता है, लो पिच साउंड होता है और इसमें स्नोरिंग क्वालिटी होती है। और मोस्टली सिन क्या हमें कब सुनाई पड़ता है, वो एक्सपिरेशन फेज में हमें रोंकाई लंग साउंड सुनाई देता है। और इसकी मैकेनिज्म क्या थी कि रोंकाई लंग साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है, तो ये प्रोड्यूस कैसे होता है, जब भी हमारे लार्ज एयरवेज में ऑब्स्ट्रक्शन आता है या फिर उसमें सिक्रीशन बढ़ जाता है, तो इसकी वजह से हमें रोंकाई लंग साउंड सुनाई देते हैं। ओके, तो इसके कुछ एग्जांपल है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस हो गया या फिर अस्थमा हो गया। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लार्ज एयरवेज, यानी कि हमारे जो प्राइमरी ब्रोंकस हो गया, सेकेंडरी ब्रोंकस हो गया, वो ये हमारे लार्ज एयरवेज होते हैं। तो जब भी इसमें क्या होता है, इन्फेक्शन लग जाता है या फिर इसमें इन्फ्लामेशन आता है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस हो गया या फिर अस्थमा हो गया, तो उसमें क्या होता है, उस एयरवेज में कुछ सिक्रीशन बढ़ जाता है, म्यूकस सिक्रीशन बढ़ जाता है, उसमें कफ बढ़ जाता है। तो उसकी वजह से जब भी एयर पास होता है उसके अंदर से, तो उसमें जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो कुछ रोंकाई लंग साउंड की तरह प्रोड्यूस करता है। ओके, तो ये जो उसका आवाज़ भी आपने जैसे सुना कि वो लार्ज एयरवेज में आवाज़ सुनाई देती है, उसमें इसकी वजह से क्या होता है, वो लो पिच में साउंड करता है। ओके, तो दोस्तों अब हम बात करते हैं क्रैकल साउंड के बारे में, जो कि डिसकंटिन्यूस साउंड था, वो एक ही कंटिन्यूस में नहीं रहता है, क्रैकल साउंड। ओके, तो क्रैकल साउंड मेनली कब सुनाई देते हैं, तो मेनली इंस्पिरेशन फेज में ये क्रैकल साउंड सुनाई देते हैं। और इसके भी दो टाइप होता है। ओके, एक होता है फाइन क्रैकल्स और दूसरा होता है कोर्स क्रैकल्स। ओके, तो मेनली उसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो सबसे पहले हम सुनते हैं फाइन क्रैकल्स को। ओके, तो जैसे कि आपने फाइन क्रैकल्स सुना, तो फाइन क्रैकल्स होता है वो हाई पिच साउंड करते हैं और वो नॉन पाल्पेबल होते हैं। यानी कि क्या होता है कि जब भी जो फाइन क्रैकल्स होते हैं और उसके साथ साथ हम स्टर्नम पर या फिर चेस्ट पर हाथ रख के हम पाल्पेबल करते हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, उसमें कुछ हमें पाल्पेबल नहीं होगा। ओके, तो ये हो गया पाल्पेबल। ओके, नॉन पाल्पेबल फाइन क्रैकल साउंड। ओके, और इसमें इसकी मैकेनिज्म क्या होती है, क्योंकि जब भी हम इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन करते हैं, तब क्या होता है कि हमारा जो एयरवेज होता है वो सडनली ओपन हो जाता है। ओके, जब भी हम किसी भी एबनॉर्मल लंग साउंड यानी कि एबनॉर्मल कंडीशन में हम इंस्पिरेशन करते हैं, तब हमारा जो एयरवेज होता है वो सडन ओपनिंग की वजह से क्या होता है, हमें फाइन क्रैकल साउंड सुनाई देते हैं। इसके जो एग्जांपल हो गए हैं वो इनिशियल न्यूमोनिया और एडिमा, यानी कि हमारे लंग्स में इनिशियल टाइप की जो कोई एबनॉर्मलिटीज़ होती है। ओके, तो तब हमें फाइन क्रैकल्स साउंड सुनाई देते हैं। अब हम बात करते हैं कोर्स क्रैकल्स के बारे में। तो सबसे पहले कोर्स क्रैकल को सुनते हैं आप। तो जैसे कि आपने कोर्स क्रैकल्स सुना, तो कोर्स क्रैकल फाइन क्रैकल्स के मुकाबले लो पिच साउंड करता है और ये पाल्पेबल होता है। पाल्पेबल यानी कि जब भी हम चेस्ट पर हाथ रखते हैं, तो हमें कोर्स क्रैकल के साउंड्स को सुनने के अलावा हमें चेस्ट पर जब हम पाल्पेटेट करते हैं, तो उसमें क्या होता है, हमें वो पाल्पेबल होता है साउंड। ओके, तो ये कोर्स क्रैकल जो होता है वो पाल्पेबल होता है। वो पाल्पेबल क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, लेट स्टेज में कोई भी बीमारी होगी, न्यूमोनिया हो गया या फिर इडिमा हो गया, तो वो भी इसलिए है कि वो पाल्पेबल हमें होगा। और ये जो कोर्स क्रैकल होते हैं वो हमें उसकी मैकेनिज्म कैसी होती है, यानी कि वो हमें कैसे सुनाई देते हैं। ओके, तो ड्यू टू एयर पासेस थ्रू एक्यूमुलेटेड सिक्रीशन इन एयरवेज। ओके, जब भी हमारी एयरवेज में या फिर एक्यूमुलेटेड सिक्रीशन होते हैं, यानी कि कफ हो गया या फिर किसी भी टाइप के म्यूकस हो गया, तो जब भी हम इंस्पिरेशन करते हैं, तो वो एयर हमारे जो एयरवेज होते हैं उसके बीच में से पास होती है, तब हमें ये कोर्स क्रैकल साउंड सुनाई देते हैं। तो ये था जो फाइन और कोर्स के बीच में ज़्यादा कुछ डिफरेंट नहीं है। एक होता है वो फाइन क्रैकल पाल्पेबल नॉन पाल्पेबल होता है और कोर्स क्रैकल जो होता है वो पाल्पेबल होता है। फाइन क्रैकल जो साउंड होता है वो इनिशियल स्टेज की कोई बीमारी है उसमें सुनाई देता है, और जो कोर्स क्रैकल जो साउंड होता है वो लेट स्टेज की जो बीमारी होती है उसमें साउंड नहीं देता है। ओके, तो ये था क्रैकल साउंड जो कि डिसकंटिन्यूस था। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं प्लूरल रब साउंड के बारे में। तो प्लूरल रब कुछ इस तरीके से सुनाई देता है।
तो जैसे कि आपने प्लूरल रब सुना, वो डिसकंटिन्यूस साउंड था और साथ ही साथ कब प्रोड्यूस होता है, जब भी हमारे जो प्लूरा होता है, हमारे लंग्स के अराउंड में जो प्लूरा होता है, उस प्लूरा के जो प्लूरा में कुछ इन्फेक्शन लग जाता है या फिर इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस होता है, तो उस जो प्लूरा की दो सरफेस होती है, वो दो सरफेस जब फ्रिक्शन करते हैं यानी कि जब रबिंग करते हैं, तो उसकी जो साउंड प्रोड्यूस होते हैं उसको हम कहेंगे प्लूरल रब साउंड। ओके, तो ये जब कब होता है, ओके, तो ये जो प्लूरल रब साउंड होता है वो डिसअपियर हो जाता है जब हम ब्रीदिंग रोक देते हैं। क्यों? क्योंकि हम जब ब्रीदिंग करते हैं तो हमारा जो लंग्स होता है उसकी एक्सपांड और इंसपांड होता है। ओके, तो इसकी वजह से क्या होता है, जो हमारा प्लूरा होता है वो भी हमें फ्रिक्शन करता है। तो जब भी हम ब्रीदिंग रोक देते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, प्लूरा की मूवमेंट भी स्टॉप हो जाएगी। तो इसकी वजह से जो लंग्स, जो प्लूरल रब साउंड होता है वो भी डिसअपियर हो जाएंगे। इसके बाद आता है ये जो प्लूरल रब होता है वो इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन दोनों में सुनाई देता है, क्योंकि इंस्पिरेशन में भी हमारा जो लंग्स होता है उसकी मूवमेंट होती है और एक्सपिरेशन में भी हमारे लंग्स की मूवमेंट होती है, तब हमें ये प्लूरल रब साउंड सुनाई देते हैं। ओके, ये कुछ इसकी क्वालिटी होती है ग्रेटिंग साउंड, जैसे कि आपने आगे सुना वो कुछ ग्रेटिंग लाइक साउंड हमें देखने को मिलता है। तो वो प्लूरल रब साउंड कब सुनाई देते हैं, जब भी हमें हमने आगे बात करी कि इन्फ्लेक्शन या फिर इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन हो जाता है, लाइक प्लूरसी लाइक कंडीशन होती है हमारे प्लूरा में, तब ये प्लूरल रब साउंड हमें सुनाई देता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं लंग्स की एनाटॉमी के बारे में। तो लंग्स के जो हमारा जो राइट लंग होता है वो 3 लोब में डिवाइडेड होता है। एक होता है सुपीरियर लोब, मिडल लोब और इन्फीरियर लोब। और लेफ्ट वाला जो लंग्स होता है वो 2 लोब में डिवाइडेड होता है। एक होता है सुपीरियर लोब और दूसरा होता है इन्फीरियर लोब। ओके, तो और जो राइट वाला जो लंग होता है उसमें 2 फीचर होते हैं। एक होता है हॉरिजॉन्टल लाइन जो कि सुपीरियर लोब और मिडल लोब के बीच में होती है, और ओब्लिक फीचर जो होता है वो हमारे मिडल लोब और इन्फीरियर लोब के बीच में होता है। और जो लेफ्ट वाला जो लंग्स होता है उसमें क्या होता है, एक ओब्लिक फीचर होता है जो कि सुपीरियर लोब और इन्फीरियर लोब के बीच में वो डिवाइडेड करता है। वो ये था कुछ एंटीरियरली कुछ हमारा लंग्स कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, और जो हम लेटरली हम दोनों लंग्स को देखें तो वो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। राइट लंग, सुपीरियर लोब, मिडल लोब और लेफ्ट लोब। और ये लेफ्ट वाला जो लोब होता है लेटरली से हम देखें तो उसमें कुछ ये था सुपीरियर लोब और ये था इन्फीरियर लोब। और मीडियली कुछ इस तरीके से हमें ये दोनों लंग्स दिखाई देते हैं। जो राइट वाला जो लंग्स था वो यहाँ का हाइलम होता है हमारा लंग्स का, और यहाँ पर होता है, यहाँ पर कार्डियक नोच हो गए। ओके, तो ये था कुछ हमारे लंग्स की एनाटॉमी, जैसे कि हमने बात करी एंटीरियरली और पोस्टीरियरली कि हमने हमारा लंग्स जो होते हैं वो कैसे दिखाई देते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि हमारे किन किन जगह पर हम स्टेथोस्कोप रख कर हम लंग साउंड सुन सकते हैं, यानी कि साइट ऑफ ऑस्कल्टेशन के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले जो लंग साउंड सुनने की जो प्रोसेस होती है वो एक मेथड में होती है। तो सबसे पहले अगर आप अपर राइट लोब के राइट लंग के अपर लोब को के आवाज़ें सुनना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लंग्स का एपेक्स होता है। ओके, यहाँ पर होता है सुपीरियर लोब, यहाँ पर मिडल लोब और यहाँ पर होता है इन्फीरियर लोब। ये थी राइट लंग के बारे में बात की हमने। और ये था लेफ्ट लंग के बारे में जब बात करें तो यहाँ पर होता है लंग्स लेफ्ट लंग का एपेक्स, यहाँ पर होता है अपर लोब, और यहाँ पर हमारा कुछ इस तरीके से हार्ट होता है, और यहाँ पर होता है हमारा इन्फीरियर लोब। ओके, तो जब भी हम स्टेथोस्कोप की मदद से हम लंग साउंड सुनते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एपेक्स का जब लंग साउंड सुनना होता है तो यहाँ पर आपको कुछ इस जगह पर आपको स्टेथोस्कोप रखना होगा, यहाँ पर क्लेविकल के ऊपर से। ओके, क्लेविकल के ऊपर से जब सबसे पहले आपको यहाँ पर लंग साउंड सुनने होंगे एपेक्स के। इसके बाद होता है अपर, जब आप अपर लोब को सुन राइट लंग के अपर लोब को जब आप ऑस्कल्टेट करते हैं तो सबसे पहले आपको सेकंड और थर्ड रिब जो होती है उसके बीच में आपको स्टेथोस्कोप रखना है। ओके, तो यहाँ पर जब आप लंग साउंड सुनते हैं तो आपको लंग साउंड सुनाई देता है। इसके बाद आपको सीधा जाना है लेफ्ट लंग में। लेफ्ट लंग में भी आपको यहाँ पर अपर लोब का लंग साउंड सुनने के लिए आपको सेकंड और थर्ड रिब के बीच में यहाँ पर रखना होगा। ओके, इसके बाद आपको सुनना है लेफ्ट लंग का जो अपर लोब होता है। ओके, तो फोर्थ और फिफ्थ जो रिब होते हैं उसके बीच में जो इंटरकोस्टल स्पेस होती है तो यहाँ पर आपको स्टेथोस्कोप रखना है। ओके, और इसके बाद आपको रखना है फोर्थ और फिफ्थ की जो मिडल लोब का, राइट लंग के मिडल लोब जो होता है। ओके, तो वहाँ पर आपको ऑस्कल्टेशन करने के लिए आपको फोर्थ और फिफ्थ रिब के बीच में यहाँ पर आपको स्टेथोस्कोप रखना है। तो इसकी वजह से आपको यहाँ पर का लंग साउंड सुनाई देगा। और
अब हम बात करते हैं राइट लंग के जो इंफीरियर लोब होते हैं उसको कैसे ऑस्कल्टेट करते हैं। ओके, तो जब भी आपको राइट लंग का इंफीरियर लोब को ऑस्कल्टेट करना हो तो आपको ये जो सिक्स्थ और सेवन्थ रिब होगी उसके बीच में ज़रा साइड में या फिर पीछे से आपको ये लंग साउंड सुनाई देता है, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा कि कोई भी हमारा जो अल्वियोलाई वाला पार्ट होता है या फिर जो हमारा नैरो स्मॉल एयरवेज होता है वो हमारे लंग्स के पीछे के साइड होता है। तो इसकी वजह से आपको अगर ये लंग साउंड सुनना है तो आपको यहाँ पर पीछे की साइड या फिर साइड में सिक्स्थ और सेवन्थ रिब के बीच में यहाँ पर आपको लंग साउंड सुनाई देते हैं। तो इसका ऑर्डर कैसे हमें आपको देखने को मिलता है, सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑस्कल्टेट करना है, इसके बाद यहाँ पर जाना है, इसके बाद यहाँ पर जाना है, इसके बाद यहाँ पर, और ऐसे ऐसे आपको ये लंग साउंड सुनाई देते सुनने होंगे। क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, अगर यहाँ पर लंग साउंड आप सुनते हैं और यहाँ पर कुछ नहीं है लेकिन अपर राइट साइड के लंग्स के अपर लोब में कुछ इन्फेक्शन नहीं है, लेकिन यहाँ पर जब आप सुनेंगे तो यहाँ पर आपको क्रैकल साउंड या फिर कुछ एबनॉर्मल लंग साउंड सुने देते, तो आपको पता चलेगा कि राइट लंग्स और लेफ्ट लंग्स के बीच में जो लेफ्ट लंग है उसका अपर लोब जो है वो इन्फेक्टेड है। ओके, तो ये था हमारा लंग साउंड ऑस्कल्टेशन। ओके, यानी कि हम लंग साउंड कैसे सुन सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैंने एक फिगर बताई हुई है जहाँ पर आपको ऑस्कल्टेट की सेट आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर एपेक्स का जो लंग साउंड होता है उसको सुनने के लिए आपको राइट साइड यहाँ पर स्टेथो रखना है, इसके बाद यहाँ पर रखना है, इसके बाद सुपीरियर लोब्स को सुनने के लिए आपको यहाँ पर स्टेथो रखना है, इसके बाद यहाँ पर रखना है, इसके बीच में कंपैरिजन के लिए आपको ऐसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको ये लंग साउंड सुनना होगा। इसके बाद मिडल लोब राइट लंग का मिडल लोब सुनने के लिए आपको यहाँ पर स्टेथो रखना है, इसके बाद यहाँ पर रखना है, यहाँ पर रखना है। ओके, मिडल लोब, और यहाँ पर भी आपको लेफ्ट लंग में यहाँ पर क्या होगा वो ऊपर की अपर लोब ही यहाँ पर सुनाई देगा। ओके, और राइट लंग का जो इंफीरियर लोब होगा, ओके, तो उसको सुनने के लिए आपको कुछ इस यहाँ पर आपको स्टेथो रखना होगा, और इसके बाद आपको लेफ्ट लंग का इंफीरियर लोब सुनने के लिए आपको यहाँ पर स्टेथो रखना होगा, तब आपको ये लंग साउंड सुनाई देंगे। ये बात करी हमने एंटीरियरली। अब हम बात करते पोस्टीरियरली बात करते। ओके, तो पोस्टीरियरली आपको एपेक्स को सुनने के लिए कुछ यहाँ पर, इसके बाद यहाँ। ओके, तो क्योंकि यहाँ पर आपका आता है स्केप्यूला को, जब स्केप्यूला के ऊपर आप स्टेथो रखेंगे तो आपको उतनी अच्छी तरीके से लंग साउंड नहीं सुनाई देंगे। ओके, तो सुपीरियर लोब सुनने के लिए आपको यहाँ पर स्टेथो रखना है, इसके बाद यहाँ पर रखना है, और इन्फीरियर लोब को सुनने के लिए यहाँ से यहाँ तक जाएंगे आप। ओके, और इन्फीरियर लोब के बेस को सुनने के लिए आपको यहाँ से यहाँ तक जाएंगे। तो ये कुछ इस तरीके से आप लंग साउंड सुन सकते हैं किसी भी पेशेंट में। तो दोस्तों ये था लंग साउंड। अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक करना, और आगे ऐसे क्लिनिकल नॉलेज से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।